Rises technologies to create, distribute, and share content. Now most of us use the computers, softwares, laptops very easily. Provision of simpler software tools for creating, editing, and remixing is available there. Decreased cost and increased quality of consumer technology devices for audio, photo, and video. We are having wonderful cameras in our inside our pocket, in our mobile. Why share? The social drivers, little bit was already discussed, but to expand the access to the learning for everyone. You know, equity, access, and quality. They are the three cardinal principles of our education policy. Access sabko milni chahiye. Pehli hamari baat. For all kind of learners. Main tertiary education ki baat kar raha hu. Agar aap education mein koi log ho yahan par, to wo jante honge. Tertiary education doesn't mean ki plus two ke baad khali higher education BSc mein. It talks about any kind of learning, whether vocational, whether skill development, कोई भी लर्न है. एक मोटर मैकेनिक कोई सीखना चाहता है तो वो भी टर्शियरी एजुकेशन का पार्ट है. टू प्रमोट लाइफ लॉन्ग लर्निंग फॉर बोथ द इंडिविजुअल एंड द गवर्नमेंट. टू ब्रिज द गैप बिटवीन नॉन फॉर्मल, इनफॉर्मल एंड फॉर्मल लर्निंग. सो व्हेन इट हैज बीन डिस्कस्ड लिटिल बिट इन टाइमलाइन, जस्ट आई वुड लाइक टू पिन पॉइंट द ओपन कंटेंट टर्म वॉज क्वाइंड बाय द विले इन 2006. And 2001 January, Wikipedia was launched by the Jimmy Wales and Larry Sanger. So Wikipedia से कहानी बहुत change हुई open content की. So, that's why it is a remarkable milestone in the timeline. 2002 July, OER term was coined by UNESCO. And OER Commons was launched in 2007 February. Then 2007, first university to publish 90% of its courses, OER, this is MIT in US. And it's a private university, as you might have noted what sir was telling, that, you know, it is the private university. Private funding se chalti hai. It is the largest and the most successful university in the US. Jiski puri economy OER and MOOCs pe chalti hai. Completely. And it's one of the best university in the world. The mind is like a parachute. It works when it's open. Your brain must be open. But open? How much open? How much free? The free open license means the freedom to study and apply the information. The freedom to redistribute its copies. The freedom to distribute modified versions. But not all are completely free to use. Conditions to license may differ even in open contents. Now, how much free? Anything which is free is not actually free. Open education resource में देखते हैं हम कई बार, जो openly जो free दिखता है वो free होता नहीं है. For example, free softwares. Softwares are free, but actually they are not open. You cannot make the changes in them, isn't it? So, you cannot modify them. Openness is defined in certain realm. ये openness एक certain realm में define होती है. The condition defined by the open licenses are the REAM. They are defined by some conditions. Like, what are these conditions? Conditions means attribution, share alike, non-commercial, no modify. मैं आपको एक लाइसेंस के बारे में थोड़ा इलाबरेट कर रहा हूं नाउ. कि जो ओपन लाइसेंस है, कॉपीराइट को भूल जाइए. कॉपीराइट एंड कॉपीलेफ्ट मूवमेंट की तरफ को बढ़ रहे हैं. These are the conditions which are denoted. Sign देख रहे हैं आप बगल में उसका. Attribution कहते हैं उसको CC. Creative Commons, share alike SA, non-commercial NC, उसको इस तरह से साइन आता है, no modify, sorry, no modify में इसमें यहाँ पे कटना भी चाहिए था उसको. So it provides freedom to access, copy, use, adapt and share, as was discussed. So 5 hours which sir was telling yesterday. कई बार हम सोचते हैं यार सब चीज क्या, ये तो कॉपी हो गया, अगर मैंने रिटेन कर उसको मैंने रिवाइज कर दिया, रिमोडिफाई कर दिया. अब हम तो एक तरफ कह रहे हैं कि प्लैगरिज्म नहीं होना चाहिए, कॉपी नहीं करना, दूसरी तरफ भी कह रहे हैं. एक्चुअली दीज आर टू डिफरेंट थिंग्स. कॉपीराइट इज अ डिफरेंट इशू. व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस, वी आर फ्री टू रिटेन, रीयूज, रिवाइज, रिमिक्स एंड रीडिस्ट्रीब्यूट. एक दो कंटेंट जिनमें की वो लाइसेंस है, ये उनके लिए ही लागू होगा. फॉर दोज the license is not copyright, the license is creative commons only, open content license hai. Unhi ko hum mix kar sakte hain, aisa nahi ki do copyright ko mix kar diya aur apna open content ka license laga diya. Ye dhyan rakhiyega, you can use the technology, you can use the contents from digital repositories only when they are having the
Creative Commons license. This is the beauty of the license that you need no copyright के लिए आपको agreement sign करना पड़ता है, कागज पत्र sign करने पड़ते हैं. Creative Commons में केवल आप ये license को use करेंगे, ये mention करेंगे, वो आपका license आपका हो जाता है. This is beauty. So from copyright to copyleft movement, so this is the website. आप जरूर जाएं creativecommons.org. देखियो, it is a foundation basically, international foundation थी. ये foundation provide करता है ये 6 types के licenses. These are called open licenses. ये मैं क्यों बता रहा हूं कि whenever you are creating, trying to create the OER, it becomes necessary that you make them in the open licenses. आप उसे all right reserved या copyright नहीं कर सकते. When you are using the content from the open content or from the Creative Commons, you will have to use the Creative Commons licenses. और ये Creative Commons license कहां से मिलेंगे आपको? कहां से आप वो करेंगे? इस वेबसाइट से करेंगे, creativecommons.org. इसको जाइए, इसमें देखिए, यू विल गेट द थिंग्स देयर. सो फ्रॉम ऑल राइट रिजर्व टू द सम राइट रिजर्व. ओपन लाइसेंस मींस वी आर हैविंग सम राइट रिजर्व. ओपन का मतलब ये मैंने कहा ना, ओपन का मतलब कंप्लीटली ओपन नहीं है, यहां भी कंडीशन है. भाई मेरा ओपन कंटेंट है, माई मूक इज फ्री, मेरा जो कंटेंट है वो फ्री है, दैट इज ओपन कंटेंट है. इट डजंट मीन दैन यू कैन कॉपी इट कंप्लीटली इन यूर थीसिस एंड पुट इट एंड सबमिट इट. Copy it doesn't matter, but you will have to attribute me. अगर आप attribute नहीं करेंगे तो copyright का उल्लंघन माना जाएगा. If you won't give the reference, if you won't quote me, then you are in trouble. इसीलिए कह रहा हूं, open doesn't mean आप हर कुछ भी करने के लिए open नहीं है. कहते हैं कि स्वतंत्रता और स्वच्छंदता में थोड़ा एक difference होता है. That is the same difference here. Okay? Creative Commons is a non-profit organization and whatever they do is absolutely free. So, licensing kaise karte hain? These are three steps in licensing. Ensure that you have copyright for the resource. Pehli baat to hai ki ya to aapka copyright hai ya phir wo material copyright free hai. Theek hai? Choose a license and then include the license details in the resource. Us license ki detail ko aap us resource mein dalenge. Step one is ensure that you have copyright for the resource. Establish the copyright owner of the text graphic video. अगर कुछ text graphic video आपने लिया है, take the permission from the copyright owner. Okay? That I am going to put it in my OER. If it is copyright material. Okay? If there is copyright material within the resource that belongs to someone else, third party copyright, then this person or agency needs to be contacted before the resource can be released. आपको उससे पहले permission लेनी पड़ेगी. So step two, these are the 6 licenses. Attribution CC BY, इसको इस तरह से इसके जो ये है, जो pictures आपको दिख रही है, course है, you can download it very easily from that website and put it in your text. आपने Facebook में अपनी एक poem लिखी, poem लिख के paste की, उसके नीचे आप खाली अगर ये भी लिख देते हैं कि CC BY NCSA, जो मान लिया मैंने 5th license लिया, it means no one can claim it that it is his or her. Okay? वो आपको ये नहीं, वो अपनी बना के नहीं ले सकता ना, उसको कमर्शलाइज कर सकता है, और अगर वो उसको कोट भी करेगा तो एज सच करेगा और आपका रेफरेंस देगा कि ये आपकी है. So that is, it means CC by NCSA, it's called share alike license. And CC by NCND, मैंने पोएम लिखी, आप मेरी पोएम को तोड़ मरोड़ के दूसरी पोएम नहीं बना सकते. मैंने लिखा CC by NCND मतलब नॉन डेरिवेटिव, यू कैन नॉट रिमिक्स इट, आप रिमिक्स नहीं कर सकते. मतलब डिपेंडिंग ऑन माय रिक्वायरमेंट आई विल यूज एनी लाइसेंस आउट ऑफ दिस. इसमें जो मोस्ट ओपन लाइसेंस है वो है सीसी बाय, सेकंड है सीसी बाय एसए. विकिपीडिया में जितना भी होगा लाइसेंस सीसी बाय एसए मिलेगा. देखिए उसके नीचे वेबसाइट के नीचे ये पिक्चर बना होता है सीसी बाय एसए लाइसेंस. सो दीज आर द 6 लाइसेंस यू मस्ट अंडरस्टैंड व्हेनेवर यू आर बिफोर मूविंग टू डेवलपमेंट ऑफ ओईआर. यू मस्ट अंडरस्टैंड दीज लाइसेंसेस एंड यूज इट. Say for example, choosing a license, legal openness kya hai? All right reserved in the left corner and no right reserved in the right corner. So, attribution, jo sabse open jo hai, most accommodating, most open license is CC BY, then CC BY SA, then CC BY ND, then CC BY NC, then CC BY NCSA, and then sabse restrictive license hai CC BY NCND. मतलब इसमें सबसे कम अधिकार है आपके पास, आप उससे remix नहीं कर सकते, revise नहीं कर सकते, commercialize नहीं कर सकते. यहां कर सकते हैं आप, आपने सीसी बाय एसए का लाइसेंस लिया, यू टेक इट, नो इश्यू.
पर ये भी ध्यान रखे सीसी बाई ऐसे का मतलब क्या हुआ कि मैंने इस कंटेंट को ये लाइसेंस दिया है। अगर आप इससे कोई लाइसेंस कोई चीज कंटेंट बनाएंगे शेयर अलाइक मीन्स आपको भी सेम लाइसेंस यूज करना है। यहां एनसी नहीं लिखा है या नाइनडी नहीं लिखा है पर मतलब यही है। आप डिराइव कर लीजिए कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आपको भी वही फ्रीडम दूसरे को देनी पड़ेगी। सीसी बाई ऐसे लाइसेंस ही यूज करना पड़ेगा। समझ गए बात। ऐसा नहीं कि मैंने सीसी बाई ऐसे कंटेंट लिया और अपना कंटेंट बनाया और उसमें सीसी बाई एनसी एनडी लगा दिया या कॉपीराइट करा लिया। यू कांट डू दैट। ओके, ये चीज समझने की है। दीज आर द कंडीशंस एक्चुअली। दैट्स इसीलिए मैंने कहा ओपन डजंट मीन वो कंप्लीटली ओपन है, फ्री डजंट मीन वो कंप्लीटली फ्री है। देयर आर सम सेट ऑफ कंडीशंस एसोसिएटेड विद द लाइसेंस एंड द कॉपीराइट जो है ऑल राइट रिजर्व जिसे कहते हैं उसमें तो जैसे आप जानते हैं सारी तरह की बंदिशें होती। तो दीज लाइसेंसेस आर प्रोवाइडिंग द लीगल ओपननेस। लाइक एट्रीब्यूशन लेट अस वन बाय वन देखते हैं। सीसी बाई ये जो हम यूज करते हैं सीसी बाई ऐसे के लिए ये एट्रीब्यूशन शेयर अलाइक सीसी कॉपीराइट में देखेंगे आप सी करके को रहता है तो यहां सीसी करके उसको एन सर्किल देगा। दैट इज सीसी बाई ऐसे सीसी बाई एनडी सीसी बाई एनसी सीसी बाई एनसी ऐसे सीसी बाई एनसी एनडी। अब सो विजिट द क्रिएटिव कॉमन वेबसाइट आपको वहां से आप क्या कर सकते हैं पोर्ट कर सकते हैं। इफ यू आर हैविंग अ वेबसाइट ओके व्हाट यू कैन डू यू कैन पोर्ट दैट पर्टिकुलर लाइसेंस एंड डायरेक्टली एम्बेड द कोड इनटू योर वेबसाइट। ओके बेसिकली दिस कोड इज नॉट जस्ट अबाउट आप सिंपल तो हम लिख सकते हैं सीसी बाई एनसी लेकिन बेसिकली इट्स ए टिपिकल कोड। इस तरह से आप देखेंगे वहां पर हेयर द लाइसेंस यू कैन चूज द लाइसेंस एंड द वो एम्बेडिंग करते हैं कोडिंग की वो आप सिंपली इसमें कर सकते हैं। अगर चाहे फुल प्रूफ करना चाहते हैं अपनी वेबसाइट को अपने ब्लॉग को देन यू कैन टेक इट फ्रॉम दैट वेबसाइट पोर्ट कर सकते हैं उस लाइसेंस को वहां पर। बेसिकली ये लाइसेंस जैसे मैंने बताया द सिंपल वे इज ये है सीसी बाई सीसी बाई एसए सीसी बाई एनडी। आप ये भी लिख देंगे ना खाली सीसी बाई एनसी एसए डन काम पूरा हो गया कोई जरूरत नहीं कुछ करने की। नथिंग यू रिक्वायर नथिंग मोर यू रिक्वायर। ओके एक्चुअली द एक्चुअल कोड इज ए ट्रिपल लेयर्ड कोड है हाई सिक्योरिटी कोड होता है। जब हम वेबसाइट से लेते हैं तो आपको हाई सिक्योरिटी वो कोड मिल जाता है जो आपके डॉक्यूमेंट से अटैच हो जाता है। अगर मैंने वर्ड की फाइल में भी कोई डॉक्यूमेंट शेयर किया एंड आई हैव पुट दैट पर्टिकुलर वेबसाइट आप देखेंगे इफ यू गो टू माई फेसबुक प्रोफाइल मैनी ऑफ द थिंग अगर मेरा कोई अपना कोई क्रिएशन होगा देयर विल बी ए सीसी लाइसेंस देयर यू विल फाइंड इट। सो यू मस्ट यूज द सीसी लाइसेंसेस मस्ट लर्न टू यूज द सीसी लाइसेंसेस बिकॉज इफ यू टेक द कॉपीराइट मटेरियल एंड मेक योर ओन फ्रॉम दैट जैसा कि अक्सर हम करते हैं नोट्स वगैरह के रेफरेंस में इट्स नॉट इट मे गिव यू ट्रबल। ओके कॉपीराइट मटेरियल कभी भी आकर अपना तरह से उसको यूज करते हैं तो यू विल बी इन ट्रबल बिग ट्रबल। सो व्हाट यू हैव टू डू यू गो टू द oercommons.org एट दिस टाइम oer commons appears to be the formatted resource by cc by sa तो सर्च फॉर ए फ्री cc by sa मटेरियल कंटेंट। YouTube आप YouTube देखिए YouTube भी एक oer का प्लेटफॉर्म है ओपन एजुकेशनल प्रोवाइडेड जब तक वो एजुकेशनल पर्पस के लिए यूज होता है। व्हाट यू कैन डू you open up your mobile go to the your YouTube and what you can do in the search bar you are putting that say for example your topic of your interest and click it lot many things will come. Now there will be a filter aata hai right mein agar aap dekhenge to is tarah se 4-5 line right top right corner mein hoti hai mobile mein aur वैसे भी agar setting mein jayenge to filter mil jata hai filter mein creative commons content dali then other things which are not creative commons will be filtered. Use only those for creating the OERs. आप उनको यूज करते हुए अपने OER बना सकते हैं लेकिन कंडीशन वही है कि उनको सीसी यानी उन सीसी बाई इट मींस उनको आपको एट्रीब्यूट करना है यू विल हैव टू गिव देम द रेफरेंस और वही लाइसेंस यूज करना है जो वो यूज करना है। ठीक है सीसी बाई तक कोई दिक्कत नहीं है सीसी बाई तक आप दिक्कत हो तो यू कैन यूज एनी लाइसेंस वेन इट इज सीसी बाई ऐसे ऑनवर्ड यू विल हैव टू यूज द सेम लाइसेंस। In YouTube, you can. This is the first exercise कि आप activity time में अपना जब free time हो अपना YouTube खोजिएगा YouTube में खोलिए YouTube में search कीजिए कि license Creative Commons वहाँ केवल आपको एक category ये छह तरह की category नहीं मिलेंगी वहाँ पर कुछ जगह specify कर देते हैं वो लोग पर CC Creative Commons के जो आपको अलग से folder मिल जाएगा। ऐसे ही in the same way you can get the contents you can get the images
अगर आप गूगल स्कॉलर में जाएंगे, when you move to the Google Scholar, when you go to the advanced setting, Google Scholar, Google में मत ढूंढिए, जब भी आपको educational material ढूंढना है, you go to the Google Scholar, that is, okay, so in the Google Scholar, you go to the advanced setting, and you can filter them, free to use commercially, free to use non-commercially, इस तरह के आपको मिल जाएंगे, Creative Commons के filter मिल जाएंगे, then you can search that material. And this is the art, you know. You cannot develop your own content by taking the copyright material and claiming it as it of yours. ये बात बहुत ध्यान रखने की है. So I'm rapidly moving to the Indian OER basket. सबसे पहले InfilmNet. InfilmNet एक consortium है, सूचना एवं पुस्तकालय नेटवर्क केंद्र, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया UGC का consortium है. Lot many things you can see here. Open access initiatives, project and consultancy, library automation available are there. इसमें की शोध गंगोत्री, EPG पाठशाला, शोध गंगा, सब इसी में है. Everything is there. Okay? In InfilmNet and that is free to use. शोध गंगोत्री, शोध गंगा, eShoth Sindhu, ICSR Data Service, IndCAC, Vidwan, which is the expert database. ठीक है? So you could just go through this InfilmNet website. This is the Indian OER basket. Now moving to the Swayam, as earlier discussed, that it's study webs of active learning for young aspiring minds. MOOCs stand for Massive Open Online Courses. It is meant for anyone, anywhere, at any time. If I am a science student, I want to learn Sanskrit. I'm free to learn. I can learn from there. No issue. If your student is interested in art subject, who is a science subject, he or she can learn from there for free. There is no cost of learning. There is no cost of learning. You can enroll yourself in as many as courses you want to. There is no conditions. There are no conditions. Just the condition is, if you want to get the certificate, you will have to appear in the exam, and for that you will have to pay the exam fee, that is around 1000 rupees only. Then you will, if you pass, you will get the certificate. Otherwise, for learning, for being a teacher, you are teaching 4-5 subjects, say for example, 4-5 topics. You enroll yourself in 12-15 courses, and whenever the content is there, you take that content and use it for your blended and trip learning. Blended means you blend the learning from the offline and online and deliver it to your students. Almost. 9th से 12th मेरे ख्याल से 9th 10th में नहीं होगी, क्योंकि वहां सर्टिफिकेशन नहीं है. ठीक है, 12th onward जो है सब में फीस, एग्जाम फीस कॉमन 1000 रुपीज. इस समय तक, इस वाली साइकिल तक, तो ये 1000 रुपीज भी रिफंडेबल था. अगर आप पास करते हैं, इफ यू गेट 40% एंड अबव, इट विल बी रिफंडेड टू यू. ये आज के साइकिल तक, पर अगली साइकिल में गारंटेड नहीं है. मैं ये प्रमोट करने के लिए था. तो इस साइकिल में जो हमारे जो लर्नर पास करने जा रहे हैं, दे विल गेट देयर एग्जाम फी रिफंडेड टू देयर अकाउंट, रिस्पेक्टिव अकाउंट, इफ दे पास. सो अब 9th से 12th में बताना चाहूंगा, 9th से 12th में क्यों कह रहा हूं कि recently, if you go to the Swayam courses, if you are having your kids or your sisters, your brothers, your niece, nephews from 9 to 12, they are fantastic courses made by the experts of NCERT in biology, physics, chemistry, maths, free of cost available. Rather than going for the coachings and high-end preparations, you just go for them. They are very fantastic. Rather, मैं तो कहूँगा कि जो higher education में उतने अच्छे module नहीं है, जितना अच्छे ढंग से वहाँ समझाया गया, NCERT के expert ने उसको दिया. तो recommended for the board students, जो board की तैयारी कर रहे हैं 10th की 12th की, तो recommended for your nearby. It is not about just higher education. It is all about every type of learning. If you want to learn the palmistry, आपको palmistry का शौक है, हस्तरेखा विज्ञान का शौक है, do the course. इंटीरियर डेकोरेशन आपको कुछ पैसा खर्च करना नहीं है, आप एनरोल कर लीजिए, इंटीरियर डेकोरेशन के कोर्स है वहां पर. ओके, ज्योतिष का सीखना चाहते हैं, ज्योतिष के कोर्स है आपके पास वहां पर. सो मूविंग इट, सो कंटेंट्स ऑफ स्वयं आर इंटरैक्टिव क्वालिटी मूव्स फॉर द स्टूडेंट फ्रॉम 9 टू PG एंड फॉर अदर लर्नर्स, किसी के लिए भी.
ऐसा नहीं है कि वो स्टूडेंट ही हो. ईच मूव मे बी क्रेडिट बेस्ड और नॉन क्रेडिट बेस्ड. द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज डन व्हाट इज द ब्यूटी दैट यू नो MIT इज हैविंग लॉट मेनी कोर्सेज इन वर्ल्ड. We are not the master. We are not the one. We have adopted it very late. But the we in Indian scenario, we are the very first one who are giving the credit from this. हर सेमेस्टर से एक पेपर जो कि सिलेबस में लगता है, जो कि आपके सिलेबस का पार्ट है. If you do it from the MOOC, the credit will be transferred to you from that online mode only. And जैसे कि host university, हमारी host university है. I am running 2 courses. उस कोर्सेज में जो लर्न करता है मेरे जो स्टूडेंट्स हैं वो अराउंड आई कम टू दैट थिंग. बट स्टूडेंट्स अगर कोई भी पास करता है तो गढ़वाल यूनिवर्सिटी विल गिव दोस क्रेडिट्स. 4 क्रेडिट्स का हमने बोर्ड बनाया तो दैट 4 क्रेडिट्स विल बी ट्रांसफर्ड. और उस स्टूडेंट को वो फिजिकली कोई एग्जाम देने की जरूरत नहीं, वहां अपने यहां कोई सेशन देने की जरूरत नहीं. सो इट विल रिड्यूस द लोड ऑफ एकेडमिया सो दैट 20% ऑफ ईच सेमेस्टर पेपर can be taken, the credit can be taken from the MOOCs. And MHRD has released the official gazette that no university can deny the transfer of credits through MOOC. कोई यूनिवर्सिटी मना नहीं कर सकती है. Provided आपको केवल खैर आपको इसको डिस्कस भी लेटर लेक्चर्स में और करेंगे लोग. मैं इसमें ज्यादा डिटेल में जा रहा हूँ. उसके लिए आपको BUS और AC में उसको पास करना होता है जैसा कि हमने अपने केस में किया है. With free access to content, content is freely accessible for certificate and exam is to be passed. So these are the 4 quadrants. 4 quadrants, 4 component hai, har MOOC ke. Video lectures from experts. Second, is specially prepared reading material can be downloaded and printed, free to download, no issue. Third quadrant is self-assessment test through test and quiz. Fourth quadrant is the online discussion forum. Maine kaha na for clearing the doubt. Ek discussion forum available hai. In which any time a learner can poke his query, put his query, or expert team उसका जवाब देती है. देखिए क्लासरूम में कई बार होता है बच्चा झिझकता है कि भाई क्वेश्चन नहीं पूछता. हाँ भाई सर बोलेंगे, साथ वाला कहेगा ज्यादा क्वेश्चन पूछ रहा है बोल के, ऐसे करके परेशान होता है बंदा. तो यहां वो कितनी भी क्वेश्चन पूछ ले, doesn't matter. Discussion forum is open. That's why it is interactive. And a team is sitting and the team, subject matter expert team, provides the answers for that, for the entire course time period. ऐसा नहीं कि lifelong देगा वो course time period में, जैसे 15 week का course है 4 credit के लिए, तो वो 15 week के course में वो team उसका जवाब देती है. That is Google group के जरिए इसको integrate किया गया स्वयं के platform में. So national coordinators are there, 9 national coordinators are there, which are running their courses in the various subject specific streams. In the Swayam, this is the website of Swayam. What you have to do, aap Swayam ki website mein jaiye, swayam.gov.in. You just register yourself through your Gmail ID or whatever, Google or Facebook or whatever. Okay, register yourself and then you will have a list of all courses mein jayenge wahan par jo upar aapko dikh raha hai, this all courses yahan par. Is all courses ko click karenge aur yahan ya fir course ka naam likhenge jo aapko yaad hai, wahan click karenge. Then you can join now. Wahan par wo join now ki wo aata hai. Ye इसमें फैकल्टी डेवलपमेंट के भी जो प्रोग्राम्स है वो दिए होते हैं. ये देखिए इस तरह का रजिस्टर करने के लिए आता है. जब आप रजिस्टर में किया ना आपने, तो ये रजिस्टर करने के लिए आपको यूजर नेम और पासवर्ड ये लिखना होता है. इसमें आप माइक्रोसॉफ्ट गूगल या फेसबुक से भी जो है लॉग इन कर सकते हैं, रजिस्टर कर सकते हैं अपने को डायरेक्ट. इसमें आपको क्या करना है, ये जो आपको दिख रहा है ना, ये साइन इन, यहाँ साइन इन जो है या साइन अप, पहले आप साइन अप पे जाएंगे. ठीक है, साइन अप पे जाएंगे या रजिस्टर, ये शायद दूसरी वाली आप स्वयं टू में इस रजिस्टर नाम से आ रहा है. तो यहाँ रजिस्टर में जाएंगे और रजिस्टर में जाने के बाद आपको इस तरह का मिलेगा कुछ. ठीक है, यहाँ यू विल टेक द गूगल माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट और ये जो इन तीन में से कोई एक से साइन अप कर लेंगे, उसकी आईडी से आपको वो ले लेगा ऑथेंटिक. तो आपको ज्यादा डिटेल फॉर्म वगैरह कुछ नहीं भरना है, वो आपकी डिटेल वहां से ले लेगा. ठीक है, एंड देन यू कैन अगेन साइन इन. देन उसके बाद आपके पास जो है इस तरह का प्लेटफॉर्म खुलेगा, जैसे कि आपका कोर्स खुल गया. ठीक है, वहां पर आपकी आईडी आ जाएगी. देन यू कैन पुट एनी कोर्स, जैसे कि हमारे मेरा कोर्स एकेडमिक राइटिंग है, तो जैसे आपको वो दिखेगा वहां पर एकेडमिक राइटिंग आपको दिखा से फॉर एग्जांपल ये कोर्स का. तो यहाँ इस पे नाम पे क्लिक करेंगे, कोर्स पे क्लिक करेंगे, देन कोर्स डैशबोर्ड विल बी ओपन. ओके, तब वहां जो है ज्वाइन नाउ, ये ज्वाइन आ जाएगा. देख रहे हैं, यू कैन ज्वाइन द कोर्स देयर एंड
एज मेनी एज कोर्सेज, तब आपके एक आईडी से आप कितने भी कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, डजंट मैटर, ठीक है ना। तो आपके ज्वाइन करते ही मतलब एक आईडी में आपके पास कई कोर्स मिलेंगे, उसमें आप टेक पार्ट करते रहेंगे, ठीक है। सो यू कैन लर्न अर्पित कोर्सेज, रेफ्रेशर कोर्सेज आ रहे हैं हमारे, वो भी आप कर सकते हैं, एआईसीटी के एफडीपी कोर्सेज एज ए फैकल्टी मेंबर। और इसके अलावा जो सब्जेक्ट आप पढ़ाने जा रहे हैं, यू वॉन्ट टू टेक पार्ट इन दी कोर्सेज, you want to participate in those courses, and remember that you can earn as many as 4 certificates in a particular cycle, particularly wo slots jo hai aapke, kyunki 2 din mein exam hota hai, national testing agency karata hai, nta karata hai, and 4 exams maximum which are not clashing. Agar ek hi time mein 2 exam hai to jaahir si baat hai aap ek ka hi exam de payenge, theek hai। To course aap kitne bhi kare, maximum aap 4 hi course सर्टिफिकेट के लिए एग्जाम दे सकते हैं अगर आप चाहें तो, ठीक है। अदरवाइज लर्न करने का कुछ नहीं है, लर्न करने के लिए आप एनरोल तो आप कितने भी कोर्स में कर लीजिए, डजंट मैटर, ठीक है। यू विल हैव द एक्सेस ऑफ होल कोर्स, डजंट मैटर, विदाउट एनी फी, विदाउट एनी मनी। तो इट इज अवर बुक ऑन एकेडमिक राइटिंग विच हैज गॉट द सक्सेस नेशनल लेवल और द इंटरनेशनल लेवल बोथ। We have got the 12,500 plus learners across 85 countries in the last cycle of July to October, and this was the most popular course, which has left behind around 190 courses. We were having 191 courses in this one, in this cycle, and we were the top in the academic writing. So we got the appreciation from the MHRD for this. Thank you. And we gave the our university the name at the national and international level for this course. We learned academic writing, आप देखेंगे, on this cycle we have got, otherwise एक साल में एक ही बार कोर्स चलते हैं, कुछ selected courses को rerun मिलता है, जैसे कि हमारे खुद के अर्पित कोर्स को rerun का मौका ही नहीं मिला क्योंकि वो at par नहीं आया। तो again we are coming back, enrollment are open, you are welcome to join our course in January cycle, 13 January से start हो रहा है, enrollment हमारे ऊपर हो चुके हैं, already we have crossed around 1000 enrollment maybe विदिन 3-4 डेज, हम 3-4 दिन पहले ही ओपन किया है, तो 1000 प्लस शायद हो चुका है ऑलमोस्ट, मैंने देखा नहीं है। सो वी हैव लर्न, हमने एकेडमिक राइटिंग में बात की है, आप देखिएगा, खैर मैं डिटेल नहीं करूंगा कोर्स में, वट एवर रिलेटेड टू रिसर्च पेपर राइटिंग, रिसर्च प्रपोजल राइटिंग, बुक राइटिंग एंड प्लैगरिज्म, लिटरेचर रिव्यू, ऑल द थिंग्स वी हैव डिस्कस्ड, ओके। सो जो है हिंदी के ट्रांसलेशन आने वाले हैं, ठीक है। और हिंदी ही नहीं, जो हमारी सूची कौम में जितनी भी भाषाएं हैं, भारतीय राष्ट्रभाषा में जितनी भी भाषाएं हैं, 17 लैंग्वेजेस है हमारी, तो उन सारी लैंग्वेज में ट्रांसलेशन होने हैं नेक्स्ट फेज में, ठीक है। सो एंड वी गॉट वंडरफुल रेस्पॉन्स अक्रॉस द ग्लोब एंड अक्रॉस द नेशन, ओके। सो रादर वी डिस्कस्ड अवर ओन उत्तराखंड रामायण ऑन दैट इन द कोर्स, एंड इट इज इवन इन अफ्रीका, इट हैज बीन टेकन बाय द मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स टू द अफ्रीका, अफ्रीका में हमारे लर्नर्स ने इसका एग्जाम दिया है, जो विदेश मंत्रालय से हमें बुलाया गया था और विदेश मंत्रालय से इसमें सेलेक्ट किया गया था। तो दिस वे वी हैव टेकन द अवर रीजनल थिंग्स टू द इंटरनेशनल लेवल, जो कि शायद संभव नहीं होता, हमारे रीजन में कई लोग नहीं जानते। यस सर, बोले। आई थिंक योर लेक्चर इज ओवर। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वांट टू कांग्रेचुलेट यू फॉर गिविंग अस अ ब्रीफ आउटलाइन ऑफ ओईआर एंड मूक्स। First, I get back to your one of slide. The spelling of enrollment is wrong. Maybe. E-N-R-O-L-E-ment. Oh, okay. If I go Thank back you. To your second slide, there was Suchi, 9 characters you mentioned. And I think Suchi is listing, not character. I'm not tough in Hindi. Actually, nine, it has been tough. I understand it should be cha. उसमें छोटी की मात्रा होनी चाहिए। नो है ना, दैट इज ओके, बट कैरेक्टर इज चरित्र, 9 कैरेक्टर्स ऑफ गुरु
is character is charitra. It is the purity of character actually. Suchi means purity of character. And suchi is used only for the character, not for other things. Two things which I want to know is, first is when you compare textbooks with OER, you have push and pull theory. That's your own theory. It's not my own theory. It's a well-established theory, sir. It's a well-established theory. Because you have not mentioned the scholar's name. I forget it. But it actually, I think, jo education ke log honge, wo jante zarur honge. It's the established theory of push-pull theory. Not about push-pull theory, but your usage of it for OER. Your creation. Mm. So that's why you have not, you have violated the copyright of that author without referring it. My question is, first question is related it to is the, excuse me, it is the push-pull theory is mentioned in the CC by CC license in the Commonwealth of Learning. That is from book and that is meant for disseminating the concept only. Okay, and you can refer to the book which is freely available there. But you could have given a reference. I have given the reference in the reference list. I have not come to my end of my cycle. I have not thanked you or asked for the question. Let me finish first. Then I have not finished it. We have given for another course for pharmacy subject. Maybe we have taken this course. Ko liya hai, jisme, next question. This is our second course, pharmacy. Which we have got the 2500 plus learners and it is a core pharmacy subject. Next. We have created the animated the character that for engagements. Next. We have given the live demonstrations of the instruments and the things. Taki usko lively pata chale. Live interaction must be there. Next. Yes. So simple instrument jo hum dikhana chahte hain, jo theory mein padhana chahte hain, kyun usko dikha ke bataya jaye. Next. ये यूजीसी मूक्स की वेबसाइट्स हैं जहां पर आप जो है वापस एनरोल कर सकते हैं प्रपोजल सबमिशन के लिए. प्रपोजल सबमिशन विल बी डेट बाय सम ऑथर्स एंड सम लेटर जो हमारे स्पीकर्स हैं उस पर बोलेंगे. ये सीसी की वेबसाइट है. अंडर ग्रेजुएट के अगर आप कोर्स डिजाइन करना चाहते हैं तो सीसी की वेबसाइट पर जाना होगा आपको. कंसोर्टियम फॉर एजुकेशन कम्युनिकेशन. इट इज नॉट, ये मूक्स नहीं है यहाँ पर. यहां पर अगर आप डेवलप करना चाहते हैं मूक्स, तो यू विल गो टू दिस वेबसाइट. दिस इज द नेशनल कोऑर्डिनेटर. एनपीटीएल, एनपीटीएल के लिए केवल आईआईटी के लोग अलाउड है. आईआईटी के अलावा कहीं इसको नहीं करते. आईआईटी के कोर्सेज एनपीटीएल से चलते हैं, जो एनपीटीएल की वेबसाइट. इस यूजीसी मूक्स फॉर पीजी नॉन टेक्निकल कोर्सेज, फॉर पोस्ट ग्रेजुएट नॉन टेक्निकल कोर्सेज यू वांट टू डेवलप, यू कैन गो टू दैट वेबसाइट. ओके, यहाँ सीईसी में एक फॉर्म है, ये बताया जाएगा आपको. एक हमारे जो आगे के वो होंगे वो आपको सबमिशन बताएंगे एक एक फॉर्म के बारे में. डिटेल हमने प्लान कर रखा है वो, इसलिए आई एम नॉट गोइंग टू डिटेल. एनपीटीएल इज मेंट फॉर इंजीनियरिंग ओनली. नेक्स्ट. यस सर, कुछ चीजें आपसे डिस्कस करनी थी. बिल्कुल बिल्कुल, मैं पूछूं आपसे? हां कंटिन्यू कीजिए. मैं फिनिश तो करने दीजिए. हां, खैर ये हम प्लेटफॉर्म से बात कर रहे हैं, मैं फिनिश कर रहा हूं फिर हम डिस्कस करते हैं. लिंक्डइन, यूट्यूब, फेसबुक पेज भी आपका ना एक ओईआर है. अगर आप ओईआर की तरह यूज करना चाहिए अपने स्टूडेंट्स के साथ एक ग्रुप बना के अच्छे ढंग से यूज करेंगे तो बहुत ही अच्छा नेटवर्क है जो फ्रीली अवेलेबल है. तो बाकी चीजों के लिए पैसा देना पड़ता है हमको, तो जो फ्री अवेलेबल चीजें क्यों ना आपका फायदा अच्छे से उठाएं. यूट्यूब वगैरह है, गवर्नमेंट की रिपोजिटरीज है. ओन, अब एक चीज मैं कहूंगा, ओन इंस्टीट्यूशनल रिपोजिटरी. व्हाई कांट वी हैव अवर ओन इंस्टीट्यूशनल रिपोजिटरी? क्या कह रहा हूं, कुछ नहीं, एक गूगल ड्राइव बनाई मैंने. साल भर जो मैं सब्जेक्ट करता हूँ वो नोट, बार बार मैं उस नोट्स को ढूंढता हूँ. व्हाई नॉट टू प्रिपेयर ए डिजिटल रिसोर्स और उसको हम सब्जेक्ट वाइज टॉपिक वाइज इकट्ठे करते रहे फोल्डर में, और जैसे ही सेमेस्टर शुरू होता है उस फोल्डर का लिंक शेयर करते सारे स्टूडेंट्स के साथ. रादर देन गोइंग अगेन एंड अगेन टू द बुक्स एंड अदर थिंग, क्यों ना उसको वो करें और उसको शेयर करें हम चीजों को. तो दैट ओन आप इंस्टीट्यूशनल रिपोजिटरी बना सकते हैं उसमें. और अगर अपने स्टूडेंट तक कर रहे हैं ना खाली अपने 60 बच्चे, तो वहां कॉपीराइट का उल्लंघन भी नहीं होता. बिकॉज कॉपीराइट में एक प्रोविजन है फेयर यूजेस. अनटिलस यू आर यूजिंग इट फॉर नॉन कमर्शियल टीचिंग पर्पजेस, यू कैन यूज इवन फॉर कॉपीराइट मैटर. मैं बहुत ज्यादा लॉ तो नहीं जानता हूं, पर इतना जरूर जानता हूं कि कॉपीराइट में मैं अपने पढ़ाने के लिए टीचिंग के लिए अगर मैं कॉपी भी डिस्ट्रीब्यूट करता हूं, हालांकि कॉपीराइट में किसी कॉपीराइट मटेरियल का कॉपी आप डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते हैं, फोटोकॉपी भी नहीं कर सकते हैं, लेकिन अनटिलस आई एम यूजिंग इट फॉर एकेडमिक्स आई कैन डू इट. और फेयर यूज की कैटेगरी में आता है. सो की फीचर्स,
क्वालिटी, सिंपल, इफेक्टिव, एंगेजिंग, कंसाइज, फैक्चुअली करेक्ट एंड प्लगइन फ्री, ये काफी चीजें आपको डील की जाएंगी. मैम नॉट गोइंग टू डिटेल. आप क्या कर सकते हैं कि इसमें कोई भी प्लेटफॉर्म अपना बनाए, आप अपना छोटा सा ओईआर डेवलप करें. मतलब कोई भी नोट है, एक पिक्टोरियल है, मैंने एक ग्राफ बनाया, एरे बनाया, और जो चीज मैं एक घंटे में समझा सकता हूं, मैं किसी पिक्टोरियल डायग्राम से समझा सकता हूं, तो मैंने उसको बनाया जैसे, और उसको शेयर कर दें. इटसेल्फ वो सिंगल फिगर भी अपने में एक ओपन एजुकेशनल रिसोर्स है, वो रे डायग्राम है. टू मेक इट इजी, टू मेक इट फॉर ग्रास्पिंग ऑफ द स्टूडेंट्स, दैट यू कैन डू एंड दैट विल सॉल्व द पर्पस. एंड यू पुट इट, यू स्लाइड शेयर है, स्लाइड शेयर इज ऑल्सो गुड प्लेटफॉर्म ऑफ ओपन एजुकेशन रिसोर्सेज. आप वहां शेयर कीजिए, फेसबुक में शेयर कीजिए, ठीक है, व्हाट्सएप तो बहुत कॉमन है ही आजकल. नेक्स्ट अगर हम चलते हैं, तो दिस विल बी डेल्ट की आप कैसे डील करते हैं, कैसे प्लानिंग करते हैं, मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको बताऊंगा आपको टी के बाद. एक चीज मैं आपको कहना चाहूंगा कि बहुत जल्दी ओईआर को क्रिएशन से पहले उस ओईआर को समझे, यूज इट फॉर योर ब्लेंडेड एंड फ्लिप लर्निंग एंड एक्सप्लोर ऑल द ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेज. देयर आर लॉट मेनी थिंग्स, लेटेस्ट स्पीकर विल टॉक अपॉन दीज थिंग्स कि कौन कौन से रिसोर्सेज हैं जो हम बड़े इफेक्टिवली यूज कर सकते हैं, जो हमारे सामने है लेकिन हम उन्हें वी हैवंट एक्सप्लोर देम. ओके, एंड देन यू कैन प्लान इट फॉर द स्वयं, डू द कोर्सेज फ्रॉम स्वयं, एंड यू कैन एक्सप्लोर फॉर अप्लाइंग फॉर द MOOCs. सो टू रिमेन योर एकेडमिक इंटीग्रिटी एज ए मेंटर और टेक्निकली फास्ट लर्निंग मल्टी टास्किंग स्टूडेंट्स, आजकल हमारा स्टूडेंट बहुत मल्टी टास्किंग और बहुत फास्ट लर्नर है, उसको स्पीड को पेसअप करने के लिए जरूरी है डिजिटल लर्निंग पे जाना. दिस इज अटमोस्ट नेसेसरी. एंड आई विल शेयर विद यू ए डेटा दैट From 2014 to 18, World Bank का डेटा शेयर कर रहा हूं आपके साथ. 2014 to 18, there has been a growth of 109% of number of institutes, and every day 6.3 new institutes came up in India, including Saturdays and Sundays. हर दिन 6 institute खुला है, 6.3. So World Bank की कौन सी रिपोर्ट है ये? World Bank 2018 में जाइए आप, देखिए, you will get it. We were sitting with the in secretary. What's the title of the report? सर वर्ल्ड बैंक के डेटा की स्टैटिस्टिक्स में पूरा आपको मिलेगा वहां पर, और यही नहीं, आपको रशिया चाइना के कंपैरिजन में आपको मिलेगा. और देवर सरप्राइज वर्ल्ड बैंक ऑफिसर, वी वर सिटिंग विद द वर्ल्ड बैंक, जो जिन्होंने उनके साथ हमारे साथ डाटा शेयर किया अभी कुछ दिन पहले, वर्ल्ड बैंक के जो इंडिया के हेड है मोरिस्को, कुछ मैक्सिकन है वो, उन्होंने शेयर किया, तो इट वॉज सरप्राइजिंग, दे आर वेरी सरप्राइज, बिकॉज इट इज नॉट अबाउट जस्ट द नंबर्स, इट इज अबाउट द क्वालिटी. एक्सेस इंपॉर्टेंट नहीं है, नंबर्स इंपॉर्टेंट नहीं है, क्वालिटी भी तो मेंटेन करना. वी आर नॉट हैविंग द क्वालिटी इन दैट, एक्चुअली दिस इज द अलार्मिंग सिग्नल. सो ऑनलाइन एजुकेशन लाइक राइजिंग टाइड, इट्स गोइंग टू लिफ्ट ऑल द बोट्स. अनंत अग्रवाल एडेक्स, जो सब वन ऑफ द ये फाउंडर है एडेक्स के, जो एडेक्स जैसे स्वयं का प्लेटफॉर्म है, बहुत पुराना प्लेटफॉर्म है एडेक्स. एंड किक स्टार्ट योर एफर्ट्स ऑन टाइम, अदरवाइज यू विल लूज द टाइड. अडैप्ट टू चेंज, बिकॉज चेंज, यस, If you do not change, you can become an institution. मैं बता रहा हूँ, डिजिटल लर्निंग की जो इनिशिएटिव है अभी ऑप्शनल है, जल्दी MHRD इसको मैंडेटरी करने वाली है हर जगह, बहुत ही जल्दी. और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में you might have seen the trailer of that thing. Okay, next. So these are the references. So you can go through. So questions, please. So we will discuss in our next class that some of the faculty particularly pain point कि हमें करना क्यों है, थोड़ा बहुत कैसे स्टार्ट करना, ठीक. यस प्लीज, यस सर, थैंक यू सो मच, बट इट वुड बी अनकाइंड ऑफ यू बिकॉज़ आई हैव टू गिव परमिशन टू आस्क क्वेश्चंस इन बिटवीन. इट्स ओके, नो प्रॉब्लम, इट्स ओके. फर्स्ट थिंग इज, एज यू हैव इलैबोरेटेड इन अ वेल स्ट्रक्चर्ड मैनर, बट इट वुड बी नाइस टू हैव गिवन रेफरेंसेस इन द स्लाइड ओनली, सो दैट वी कुड वेरी वेल अंडरस्टैंड द थिंग्स. Second is, I couldn't locate the faculty outlook in your presentation, which was missing. What was the faculty outlook towards OER and MOOCs? Second, that thing I have talked about, the faculty outlook. That was a description of MOOC and OER, which I found it. And second thing which I really want to know from you is, how Creative Commons, you talked about in your presentation, differs from intellectual property rights, how they differ.
Yes. That's all. I would be thankful if you answer all. Yes, of course. Creative Commons, actually, as far as the faculty outlook is concerned, whenever we are talking about the educational resources, we are talking about the faculty and the students. Okay. And that thing, what we are discussing is about teaching and learning. The faculty outlook revolves around each and every domain. And we have to understand the entire things. Until we know the structure and all the things, what is happening there, we cannot explore our role in there. And I have touched that particular role, which I will elaborate in our next lecture. But as far as the next question is concerned, Creative Commons. Look, Creative Commons is a foundation, intellectual foundation, and it had got the world. Copyright is a legal framework, which is by the intellectual property right. Not copyright, intellectual property right. It is entirely different, sir. IPR means